विशेष कृपा से पहली प्रस्तुति में हमने जाना था, यज्ञदत्त ब्राह्मण ने कुल की भलाई के लिए अपने धर्म भ्रष्ट पुत्र गुणनिधि का त्याग कर दिया था। त्यागा वह पुरुष अपने अंत समय में किसी प्रकार शिवालय पहुंच गया था और वहां पर शिव नाम के जप और शिवलिंग का अंधेरा दूर करने से उसको शिवलोक की प्राप्ति हो गई थी। अब आगे, उस युवक का मन शिवलोक की दिव्य अलौकिक आभा, परमेश्वर परमेश्वरी के दर्शनों से प्रसन्नचित और निर्मल हो गया था। शिवगणों के साथ मिलकर हर पल उमा सहित सदा शिव का ध्यान करते हुए शिव चिंतन में लगा रहता था। ऐसा करने से अतुल धर्म राशि के इकट्ठा हो जाने पर उसका दूसरा जन्म कलिंग राज अरिंदम के पुत्र के रूप में हुआ और नाम दम रखा गया। राजकुमार दम को अपने पहले जन्म का याद था, इसी कारण इस जन्म में भी वो लगातार भगवान शिव का नाम जपता रहता था। दूसरे बच्चों के साथ खेलते समय भी बीच बीच में शिव के ध्यान में चला जाता था। धीरे धीरे वो युवा हो गया और पिता के परलोक जाने के पश्चात राज सिंहासन पर बैठा। राजा दम सुचारू रूप से राज्य का संचालन करते हुए चारों ओर शिव धर्म का प्रचार करने और कराने लगे। हर कोने से शिव शिव की गूंज सुनाई पड़ती थी। किसी के लिए भी राजा दम का सामना करना असंभव था। समस्त शिवालयों में दीप जलाना उनका उद्देश्य था, अर्थात वो हर शिवालय का अंधेरा दूर करना चाहते थे। इसी कारण उन्होंने गांव के प्रधानों और अपनी सीमा के छोटे राजाओं को आदेश जारी कर दिया था कि किसी भी शिवालय में अंधेरा नहीं रहना चाहिए। इस बात का विशेष ध्यान रखें। यदि कहीं अंधेरा मिलेगा तो राजद्रोह समझा जाएगा। इसी कारण उनकी आज्ञा का निष्ठा से पालन होता था। राजा दम ने आजीवन भगवान शिव की सेवा में लगे रहकर जीवन के सभी सुखों का आनंद लेते हुए बहुत बड़ी धर्म संपदा इकट्ठी कर ली थी। राजा दम प्रसिद्धि को प्राप्त कर अपनी लौकिक यात्रा पूरी करके इस बार भी शिवलोक पहुंच गए। इस बार उन्हें दिक्पाल का पद प्रदान हुआ। अपने पद को संभालते हुए वहां के दिव्य वातावरण में निरंतर शिव शिवा का ध्यान करते रहते थे। परमेश्वर की सेवा और उनके चरणों का चिंतन ही उनका एकमात्र उद्देश्य था। इस श्रृंखला की तीसरी और अंतिम प्रस्तुति में हम जानेंगे उनका तीसरा जन्म कहाँ हुआ और इस जन्म में उन्होंने ऐसा विशेष क्या किया कि भगवान शिव ने प्रसन्न होकर उन्हें निधियों का राजा अर्थात कुबेर पद प्रदान किया। फिर मिलेंगे। हर हर महादेव। जय मां जगजननी।